यह वीडियो केवल सामान्य जानकारी के लिए है। कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। अगर कोई वीडियो देखकर दवा लेता है तो वह खुद जिम्मेदार होगा। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे 20 से 30 रुपए में जुकाम, बुखार, खांसी को कैसे ठीक करना है, क्या ट्रीटमेंट देना है। ठीक है, तो क्या आप भी मेरी तरह आप गांव में प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, आपके पास पेशेंट तो बहुत सारे आते हैं, लेकिन वो 20 से 30 रुपए में खुराक मांगते हैं कि, और बीमारी भी 4-5 तो बीमारियां गिना देते हैं। खांसी है, जुकाम है, बुखार है, हाथ पैरों में दर्द है। ठीक है, लेकिन आपको समझ में नहीं आता कि यार वो 20 रुपए में खुराक मांग रहा है और उसने 10 बीमारियां गिनवा दी हैं, तो उसको क्या ऐसा ट्रीटमेंट दूं कि उसकी बुखार, खांसी, जुकाम भी ठीक हो जाए। क्योंकि पेशेंट अगर आपके पास 20-30 रुपए की खुराक आप नहीं दोगे उसको, तो आप दूसरे क्लिनिक पे जाएगा, वो दूसरा डॉक्टर उसको इलाज देगा, या दूसरा प्रैक्टिशनर है वो उसको देगा खुराक, तो वो उससे ठीक होगा। लेकिन आपको क्या परफेक्ट उसको इलाज देना है कि पेशेंट कम्प्लीटली ठीक भी हो जाए और आपका भी फ़ायदा हो जाए। ठीक है, क्योंकि आप भी अगर क्लिनिक करके बैठे हैं तो आप भी कुछ कमाने के लिए ही बैठे हैं, तो आपके पास भी पैसे बचने चाहिए। तो उसके बारे में आज अपन यहाँ पे बात करने वाली हैं। जो गाँव में जो सबसे ज़्यादा जो प्रैक्टिशनरों को फेस करना पड़ता है, गाँव में जो प्रैक्टिशनर होते हैं वो 20-30 रुपये की खुराक के सामने, कुछ लोग 10 रुपये की मांगते हैं, 20 की मांगते हैं, 30 की मांगते हैं। तो उसके बारे में आज अपन बात करने वाले हैं। तो कॉमन कोल्ड का आपको पता है कि आजकल जो सर्दी वाला मौसम है, ठीक है, जब मौसम बदलता है तब ये कॉमन कोल्ड वाली प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। सर्दियाँ आती हुई और जाती हुई बहुत ज़्यादा परेशान करती है लोगों को। बार बार नाक से पानी बहता है, ठीक है, सर में दर्द हो जाता है, कई बार उसकी वजह से फीवर तक आ जाता है। ठीक है, लोगों को हल्की फुल्की खांसी भी रहती है, क्योंकि अभी जो आपको पता है कि काफ़ी एरियाज़ में, जैसे दिल्ली NCR एरियाज़ में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, तो उस वजह से भी ये सांस वाली प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। जिन लोगों को धूल मिट्टी से एलर्जी होती है, उन लोगों के लिए भी अब ये जो कंडीशन है, बाहर का एनवायरनमेंट है, वो बहुत ही बेकार हो चुका है। ठीक है, तो इन सब के पेशेंट आपके पास बहुत सारे आते हैं, वो 20-30 रुपए में खुराक मांगते हैं। तो उसके बारे में आज अपन बात करने वाले। सिम्टम्स मैंने बता दिए, कॉजेज वो कॉमन कोल्ड के, कि अभी जो सर्दी लग रही है, ठीक है, थोड़ा बहुत इन्फेक्शन हो सकता है, धूल मिट्टी की वजह से एलर्जी के कारण ये हो सकता है, राइनाइटिस वगैरह हो जाता है, उसके बारे में अपन बात करेंगे। तो अपन बात करेंगे कि ट्रीटमेंट की। ठीक है, पेशेंट को 20-30 रुपये में ट्रीटमेंट पूरा देना है, सब कुछ आपको देना है। बुखार को भी रोकना है, खांसी भी रोकनी है, जुकाम भी रोकनी है। ठीक है, पेशेंट सेटिस्फेक्शन भी होना चाहिए, अपने को भी पैसे बचने चाहिए और पेशेंट भी ठीक हो जाए। तो उस ट्रीटमेंट में अपन पेशेंट को क्या क्या दे सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, यहाँ पे है टैबलेट राइनोस्टैट। ठीक है, राइनोस्टैट टैबलेट, इसका नाम ही जैसे राइनाइटिस होता है ना, वैसे राइनो मतलब नोज जैसे इसका जो नाम है ना, वैसे इसका काम है। तो राइनोस्टैट टैबलेट जो होती है उसके अंदर आता है पैरासीटामोल, जो कि बुखार को कम करता है। यहाँ पे फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड है, कैफीन है और डाइफेनाइड्रामाइन है। ठीक है, ये क्या काम करते हैं, खांसी और जुकाम को, जो कैफीन होता है ना, वो खांसी के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इससे खांसी जो होती है काफ़ी हद तक रुक जाती है। ठीक है, तो आप ऐसी टैबलेट, कोई भी टैबलेट यूज़ कर सकते हैं। राइनोस्टैट नहीं है तो कोई दूसरी यूज़ कर लें जिसके अंदर आपको ये कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाए। अगर पेशेंट को खांसी है तो आप कैफीन वाला कॉम्बिनेशन ले लें। अगर पेशेंट को खांसी नहीं है, सिर्फ जुकाम है या फिर हल्का फुल्का बुखार है, तो आप बिना कैफीन वाला कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं। तो इस टैबलेट की अगर मैं बात करूँ तो ये एक टैबलेट पेशेंट को सुबह और एक टैबलेट पेशेंट को शाम को दे दीजिए। आप 2 टैबलेट पेशेंट को दीजिए, एक सुबह और एक शाम। तो अगर कॉमन कोल्ड होती है तो वो 2 खुराक में आसानी से ठीक हो जाती है। तो राइनोस्टैट की टैबलेट को आप यूज़ कर सकते हैं, या किसी भी कॉम्बिनेशन के आप कोई भी जेनरिक मेडिसिन ले लीजिए, उससे भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाता है। ठीक है, उसके बाद में सेकंड नंबर पे यहाँ पे अपने को एंटीबायोटिक भी लेनी है। अब एंटीबायोटिक में क्या है कि पेशेंट को अगर हल्का फुल्का फीवर आ रहा है तो हो सकता है उसको थोड़ा बहुत इन्फेक्शन वगैरह हो। ठीक है, खांसी भी है तो खांसी में यहाँ पे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकता है। तो रेस्पिरेटरी एंटीबायोटिक के रूप में अपने को सस्ती एंटीबायोटिक देनी है और पेशेंट को इलाज भी अच्छा मिले, तो वहाँ पे अपन टैबलेट या यहाँ पे कैप्सूल आएगी, क्योंकि अमोक्सी 500 की कैप्सूल आती है। ठीक है, तो यहाँ पे अमोक्सी 500 की जो कैप्सूल जो होती है, अमोक्सिसिलिन कैप्सूल 500 mg की, उस कैप्सूल का अपन यूज़ करने वाले हैं, जो कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है, जुकाम हो गई, खांसी हो गई, इसके अंदर सबसे बेस्ट जो रिजल्ट देखने को मिलता है अपने को, वो अमोक्सी 500 का देखने को मिलता है। ठीक है, अगर अपन पेशेंट को अमोक्सी 625 देंगे तो वो काफ़ी हद तक महंगी पड़ती है, लेकिन अमोक्सी 500 mg में रिजल्ट भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है और ये बहुत सस्ती पड़ती है। ठीक है, तो अपन एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को दे सकते हैं। तो आप जो राइनोस्टैट टैबलेट है उसी के साथ में पेशेंट को दे सकते हैं, जिससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट अपने को देखने को मिलता है। और ये जो दोनों टैबलेट, दोनों कैप्सूल होती हैं, वो पेशेंट को खाना खाने के बाद में ही आपको देना है। ठीक है, यहाँ पे अपन एक एडल्ट पेशेंट की बात कर रहे हैं। उसके बाद में जो थर्ड नंबर पे आता है, ठीक है, यहाँ पे अपने को टैबलेट प्रेडनिसोलोन 10 mg, प्रेडनिसोलोन 10 mg, यहाँ पे आपको अगर इथिकल देखेंगे तो आप ओमनाकोर्टिल, वाइसलोन, इन सब के नाम से आती है। आप जेनरिक मेडिसिन भी यूज़ कर सकते हैं। जो मैंने यहाँ पे कॉम्बिनेशन बताया, आप यहाँ पे कॉम्बिनेशन देख लीजिए। इस कॉम्बिनेशन की कोई भी ड्रग किसी भी ब्रांड की आप यूज़ कर लिए, लेकिन थोड़ी अच्छी ब्रांड हो, मतलब नाम सुना हो, जेनरिक को, सस्ती भी पड़े और इलाज भी अच्छा देखने को मिले, रिजल्ट भी अच्छा देखने को मिले।
तो प्रेडनिसोलोन आपको पता है एक स्टेरॉइड है जो कि एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी भी रखता है, ठीक है, और जो इम्यूनिटी को थोड़ा प्रेस कर देता है और ये पेन को भी काफ़ी हद तक कम कर देता है। तो यहाँ पे अपन इम्यूनिटी को प्रेस कर देंगे तो सीधी सी जुकाम उसकी कम हो जाएगी। एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी है तो जुकाम को रोकने में काफ़ी हेल्प करती है और ये दर्द को और बुखार को कम करने में भी काफ़ी हेल्प करता है, ठीक है। तो प्रेडनिसोलोन जो टैबलेट होती है इसको अपन एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को इन्हीं सब के साथ में अपन दे सकते हैं खाना खाने के बाद में, तो काफ़ी हद तक रिलीफ देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में जो 4th नंबर पे सबसे जो मेन जो टैबलेट है वो, अब यहाँ पे मैंने 2 टैबलेटों का जिक्र किया है। पहली है सिट्राजिन, ठीक है, जो प्लेन सिट्राजिन आती है। दूसरी है मोन्टास एल, जिसके अंदर मोन्टेलुका सोडियम और लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड होता है। अब यहाँ पे सिट्राजिन को अगर अपन यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि अगर पेशेंट को जुकाम हल्की है, खांसी भी हल्की है, तो उस केस में आप अमोक्सी 500 के साथ में अगर सिट्राजिन देते हो तो उसका काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, जो ये अमोक्सी 500 सिट्राजिन का, सॉरी, ठीक है। और अगर पेशेंट को ज़्यादा जैसे नाक से पानी लगातार बह रहा है, उसको रेडनेस सी आ रही है, सिर में भी दर्द है ना, उसको थोड़ा ऐसा मतलब कि जो आँखों में जलन वगैरह हो रही है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, मोन्टास एल का यूज़ कर सकते हैं। अगर पेशेंट को धूल मिट्टी से एलर्जी होती है तो उसमें भी मोन्टास एल से बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो अगर पेशेंट 20 रुपये की खुराक मांगता है तो सिट्राजिन दे दीजिए जो कि सस्ती पड़ती है, और 30 रुपये में अगर आपके पास मांगता है तो मोन्टास एल दे दीजिए जो थोड़ी सी महंगी पड़ती है, लेकिन आपको अच्छा खासा इसमें अर्निंग भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप पेशेंट को ये कॉम्बिनेशन देंगे, तो इसमें सिट्राजिन या मोन्टास एल कोई भी आप टैबलेट दे दीजिए सीवियरिटी के अकॉर्डिंग, जिसमें एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट पेशेंट को शाम को दी जाती है, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन अगर आप पेशेंट को देते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो पेशेंट को सस्ता भी पड़ता है, 20 से 30 रुपये में पेशेंट को भी काफ़ी फ़ायदा है और आपकी अर्निंग भी हो जाती है, क्योंकि अगर आप भी क्लिनिक या मेडिकल खोल के बैठे हो तो पैसे कमाने के लिए ही बैठे हो। अब ऐसा नहीं है कि आप उसको हैवी टैबलेट दे दो, ठीक है, 4-5 खुराक दे दो और 20-20 रुपये में दे दो, हो नहीं सकता। तो आप उसको 2-2 खुराक अगर इन सब की देंगे, 2-2 टैबलेट आप दे दीजिए, पेशेंट को काफ़ी अच्छा रिलीफ भी मिल जाएगा, पेशेंट ठीक भी होगा और वो दोबारा भी आपके पास ही लेने के लिए आएगा, ठीक है। तो आप 20 से 30 रुपये में इस प्रकार से पेशेंट को ठीक कर सकते हैं। साथ में उसको आप हॉट वाटर बता सकते हैं, मतलब हॉट वाटर उसको इनहेल, मतलब कि जो भाप जो आती है उसको वो इनहेल कर सकता है अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है, और साथ में पीने के लिए भी उसको आप गर्म पानी बताइए ताकि उसको बहुत ही जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है। जो गर्म पानी होता है वो मेडिसिन से भी फास्ट काम करता है, ठीक है, क्योंकि उसको हीट प्रोवाइड होती है ना, तो उसको जो खांसी जो होती है हल्की फुल्की वो भी ख़त्म हो जाती है, और जो जुकाम है उसमें भी बहुत ज़्यादा रिलीफ देखने को मिलता है। तो आप हॉट वाटर उसको बताइए, साथ में इन सब की 2-2 टैबलेट पेशेंट को दे दीजिए, जिससे पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे आप 20-30 रुपये में आप पेशेंट के खांसी जुकाम बुखार, जो कॉमन कोल्ड फिलहाल है, इतना अभी जो चल रहा है वो सर्दी की वजह से है, ठीक है, इतना कोई इन्फेक्शन वगैरह नहीं है कि आपको हैवी एंटीबायोटिक या इंजेक्शन वगैरह देने की ज़रूरत है। अगर पेशेंट को रिपीटेड फीवर या रिपीटेड जुकाम अगर रहती है तब आप उस स्टेज पे जा सकते हैं, क्योंकि आजकल क्या है, फैमिली के अंदर सभी को ये प्रॉब्लम हो रही है। अब सभी के लिए तो आप टेस्ट भी नहीं करवा सकते, सभी को इंजेक्शन नहीं लगवा सकते, आप सभी को 20 से 30 रुपये की खुराक दे दीजिए, जिसमें मैक्सिमम पेशेंट्स को रिलीफ मिल जाता है। 90% केसेस में पेशेंट को रिलीफ मिल जाता है। 10 से 15% पेशेंट को जो कुछ ज़्यादा इन्फेक्शन है उनके साथ ये प्रॉब्लम आती है, तो आप उनका टेस्ट करके और फिर से उनको ट्रीटमेंट दे सकते हैं। तो इस प्रकार से आप 20 से 30 रुपये में पेशेंट को ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ जो भी मैंने समझाया है कि 20 से 30 रुपये में जो कैसे आपको खुराक बना के देनी है, 2-2 खुराक, जिससे पेशेंट ठीक हो जाए, तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपका फिर भी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट में लिख के पूछ सकते हैं। अदरवाइज़ मैंने चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, तो वहाँ पर भी आप ज्वाइन होकर के हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।